Very good morning, students. How are you all? Welcome to your e-learning classes of economics. And today, in lecture number 43, we are still taking the chapter from your book, Indian Economic Development, chapter number 10, Employment and Unemployment. And the topics which we are going to cover from this chapter in today's lecture are rate of participation in India, self-employed and hired workers in India, occupational structure or distribution of workforce by industry, and jobless growth. Number one, rate of participation in India. Basically, what is the meaning of rate of participation? It refers to participation of people in production activity and is measured as a ratio of workforce to total population of the country. इसका क्या मतलब होता है rate of participation का, कि जितने भी लोग production activity में engaged हैं उन सब का measurement करना कि वो total population का कितना workforce है, मतलब वो workforce total population का क्या ratio है, that is the rate of participation. If I go through the facts and figures and allow you also to go through the fact and figures, then rate of participation for the urban area is 33.9% in 2017-18. Agar hum 17-18 tak ke statistic ke base par baat karein, because we are having statistic of that only in your books. So 33.9% for urban areas was the rate of participation. Now rate of participation for rural areas was 35%. रूरल एरियाज के लिए रेट ऑफ पार्टिसिपेशन कितना, 35%. एंड रेट ऑफ पार्टिसिपेशन फॉर मैन के लिए इट इज़ 53%. एंड रेट ऑफ पार्टिसिपेशन फॉर वुमेन इज 14.2%. इन रूरल एरियाज रेट ऑफ पार्टिसिपेशन इज अबाउट 15.7% फॉर मैन एंड 17.5% फॉर वुमेन. हर किसी के अलग अलग आपको रेट ऑफ पार्टिसिपेशन दिए हैं, कि अर्बन एरियाज़ में 33.9% रेट ऑफ पार्टिसिपेशन, रूरल एरियाज़ में 35% रेट ऑफ पार्टिसिपेशन, मेंस के लिए 53% रेट ऑफ पार्टिसिपेशन, वुमेंस के लिए 14.2% रेट ऑफ पार्टिसिपेशन. रूरल एरिया का रेट ऑफ पार्टिसिपेशन इज 15.7 फॉर मैन एंड 17.5 फॉर वुमेन. अगर हम ओवरऑल रेट ऑफ पार्टिसिपेशन देखें कंट्री का, देन इट इज 34.7%. ओवरऑल रेट ऑफ पार्टिसिपेशन इज 34.7%. नाउ सेल्फ एम्प्लॉयड एंड हायर्ड वर्कर्स. बेसिकली पिछले लेक्चर में आपको बताया था कि दो तरीके के वर्कर्स होते हैं, एक जो खुद पे डिपेंड होते हैं, दैट इज सेल्फ एम्प्लॉयड, और एक जो हायर्ड वर्कर्स होते हैं. हेयर इज अ ग्राफ फॉर यू to have a proper information regarding the self-employed and hire workers in India. Figure आपको ये show कर रही है कि urban area में people have a skilled jobs in other factories. अगर आप ये graph देखें तो green is for hired and orange is for self-employed. Urban area में hired workers ज़्यादा हैं, it is 61.7%, और urban area में self-employed are 38.3%. Rural areas में hired are 42.2% and self-employed are 57.8%. This figure shows that in urban areas we are having skilled jobs in offices, we are having jobs in factories. Lekin rural areas mein zyadatar log bas employment ke liye, most attractive means is only and only agriculture. Right? Rural areas mein bahut kam jagahon pe non-farm activities hoti hain. Humne पिछले चैप्टर रूरल डेवलपमेंट में पढ़ा था कि नॉन फार्म एक्टिविटीज़ कौन कौन सी होती हैं. एनिमल हस्बेंड्री हो गया, फिशरी हो गया, हॉर्टिकल्चर हो गया, राइट, ऑल दीज आर यू नॉन फार्म एक्टिविटीज़. तो ये भी आपकी इन्वॉल्व होती हैं व्हेन इट कम्स टू अर्बन एरियाज एंड रूरल एरियाज. नेक्स्ट इज योर ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्कफोर्स बाय इंडस्ट्री. ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर बेसिकली क्या होता है, जितनी भी हमारी वर्कफोर्स है, that all workforce is divided in three categories, that is primary, secondary and tertiary. सिर्फ तीन sectors होते हैं economy के, primary sector, secondary sector and tertiary sector, and they all together known as occupational structure of the economy. और वो सब एक साथ क्या कहलाए जाते हैं,
ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर ऑफ द इकोनमी. प्राइमरी सेक्टर में ऑल द प्रोडक्शन रिगार्डिंग फ्रॉम द अर्थ एंड इनसाइड द अर्थ, ऑन द अर्थ एंड इनसाइड द अर्थ का जितना प्रोडक्शन है वो सब प्राइमरी सेक्टर में इंक्लूड होता है, लाइक एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री, लॉगिंग, फिशिंग, माइनिंग, क्वारिंग, राइट. दीज ऑल आर योर प्राइमरी सेक्टर ऑक्यूपेशंस. नाउ सेकेंडरी सेक्टर इंक्लूड्स मैन्युफैक्चरिंग, कंस्ट्रक्शन, इलेक्ट्रिसिटी, गैस एंड वाटर सप्लाई. दीज ऑल आर द कंपोनेंट्स ऑफ सेकेंडरी सेक्टर. टर्शरी सेक्टर इंक्लूड्स ट्रांसपोर्ट, ट्रेड एंड स्टोरेज सर्विसेज लाइक बैंकिंग, इंश्योरेंस. जितना भी आपका ट्रांसपोर्ट है, स्टोरेज है, ट्रेड है और सर्विसेज लाइक बैंकिंग, इंश्योरेंस है, ये सब आपका किसका पार्ट है? दिस इज ऑल द पार्ट ऑफ टर्शरी सेक्टर. नाउ लेट्स हैव अ लुक ऑन द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ दीज थ्री सेक्टर्स. 43.8% पीपल आर एंगेज्ड इन प्राइमरी सेक्टर ऑल ओवर द कंट्री. 24.7% आर एंगेज्ड इन सेकेंडरी सेक्टर एंड 31.5% आर एंगेज्ड इन टर्शरी सेक्टर. अगर मैं अर्बन एरिया की बात करूँ तो टर्शरी सेक्टर इज इमर्जिंग एज द फास्टेस्ट सेक्टर ऑफ द ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर, राइट. नेक्स्ट, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रूरल अर्बन वर्कफोर्स अक्रॉस डिफरेंट सेक्टर्स. अगर मैं वर्कफोर्स की बात करूँ रूरल और अर्बन एरिया के बेस पर, तो इन रूरल एरियाज प्राइमरी सेक्टर में सबसे ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है वर्कफोर्स का, दैट इज़ 58.5%. 19.5% इज इन्वॉल्वमेंट इन सेकेंडरी सेक्टर एंड 20.0% इन्वॉल्वमेंट इज इन टर्शरी सेक्टर. एंड व्हेन इट कम्स टू अर्बन वर्कफोर्स देन ओनली 7.8% पीपल आर एंगेज इन प्राइमरी सेक्टर, 28.9% आर एंगेज इन सेकेंडरी सेक्टर एंड हाइएस्ट इज 63.3% एंगेज इन अर्बन सेक्टर, राइट. वॉट दिस शोज दैट अर्बन सेक्टर इज द मोस्ट प्रोमिसिंग सेक्टर ऑफ द इकॉनमी इन द अर्बन एरियाज. नाउ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मेल फीमेल वर्कफोर्स अक्रॉस डिफरेंट सेक्टर. अगर हम मेल फीमेल की वर्कफोर्स का डिस्ट्रीब्यूशन देखें, सो मेल वर्कफोर्स ऑल ओवर द कंट्री, इट इज़ 45% इन प्राइमरी सेक्टर, 19.1% इन सेकेंडरी सेक्टर, 25.3% इन टर्शरी सेक्टर एंड रेस्ट अदर्स फॉर 10.6%. दिस इज़ द मेल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्कफोर्स अक्रॉस द कंट्री. एंड व्हेन इट कम्स टू फीमेल वर्कफोर्स देन 57.3% आर एंगेज इन प्राइमरी सेक्टर, 14.9% आर एंगेज इन सेकेंडरी सेक्टर, 18.9% आर इन टर्शरी सेक्टर्स एंड अदर्स में इट इज़ 9.6%. This shows that huge workforce of female is engaged in primary sector. Primary sector में बहुत ज़्यादा workforce engaged होती है, क्यों? Because they are having the many means of primary production activities and mobility of women in rural areas is also extremely low. Now jobless growth, job plus less means growth तो हो रही है लेकिन jobs नहीं है, right? In our country also it took place time to time that growth is going on but there is no growth in the job. Growth हो रही है, economy में growth आ रही है, economy का development हो रहा है, लेकिन jobs का generation नहीं है. So jobless growth is a situation when the level of output in the economy tends to rise owing to innovative technology without any perceptible rise in the level of employment. मतलब employment में कुछ भी variation नहीं आता है, employment में कोई change नहीं आता है, but still your economy tends to rise with the innovative technologies. जैसे मानिए आपने दो तरह का techniques होता है production करने का, labor intensive and capital intensive. Labor intensive में labor is used more and more and capital intensive में capital is used more and more, that is machines. So हमारे country में अगर कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक का ज़्यादा यूज़ होगा तो लेबर यूज़ में नहीं आएगी, और लेबर यूज़ में नहीं आएगी दैट मीन्स जॉब्स नहीं होंगी लेकिन ग्रोथ तो तब भी होगी, राइट. सो दिस इज़ अ सिचुएशन ऑफ जॉबलेस ग्रोथ. तो आज के इस कंटेंट में वी गो थ्रू दी मेन टॉपिक्स कि व्हाट इज़ द हायर्ड एंड सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर्स, आफ्टर दैट ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर एंड जॉबलेस ग्रोथ. दैट्स ऑल फ्रॉम दिस लेक्चर. थैंक यू.